नमस्ते गैंग, गुड मॉर्निंग। देखिए वज्रासन। वज्रासन कैसे करते हैं? ये वज्रासन है। ऐसे बैठ जाइए, ये ऐसे। ये वज्रासन की स्थिति है। सीधे ऐसे। ये है वज्रासन। 2-3 बार पार्टी कीजिए इसको। इसको करने से ये घुटनों में बल मिलता है और काम भावना पर नियंत्रण आता है। और उसके साथ साथ शीघ्र पतन का बीमारी जिसको होता है, किसी भी शीघ्र पतन का बीमारी हो, इसको करने से शीघ्र पतन की बीमारी धीरे धीरे ठीक हो जाता है। ये वज्रासन।